गौ सेवा हमारे सनातन धर्म में बहुत बड़ा स्थान गौ सेवा का है। भगवान स्वयं श्री कृष्णचंद्र जी ने गौ सेवा स्वीकार की, गौवें चराई। जैसे आप प्रभु की बिहारी जी के मंदिर की 4 परिक्रमा करें तो जो फल आपको मिलेगा वही गाय की 4 परिक्रमा कर ले तो आपको प्राप्त हो जाए। यदि घर में गाय बंधी है और भूखी है और प्यासी है तो तुम्हारे सारे पुण्य नष्ट हो जाएंगे। पहले स्वयं भोजन न करके गाय के लिए ग्रास निकालना चाहिए। अपवित्र भूमि में भी यदि गाय के गोबर का लेप कर दिया जाए तो परम पवित्र मानी जाती है। इसलिए धन्य है उनका जीवन जो गौ सेवा परायण है भगवत भाव से।